क्या करना है हमें ये बताना है मैं कितनी एक्साइटेड हूँ। तो मैं बिल्कुल भी एक्साइटेड नहीं हूँ, मैं बस थ्रिल्ड हूँ बिकॉज माई हस्बैंड्स बर्थडे टुमारो एंड आई वांट एवरीथिंग टू गो राइट। डे आफ्टर टुमारो। या मतलब हम गोना स्टार्ट सेलिब्रेटिंग इट। बच्चे का जन्म से पहले तैयारियाँ शुरू हो जाती है ना। सो आई एम जस्ट होपिंग एवरीथिंग गोज वेल हियर। इट इज़ हिज फर्स्ट टाइम ऑन रिवर राफ्टिंग एंड माई थर्ड टाइम। So I am very confident about myself. I am just not confident about him. So guys, let's wish that it goes well. We'll keep you posted in our upcoming video. और हमारे साथ कुछ और लोग भी हैं जो फर्स्ट टाइमर्स हैं। So आप प्लीज अपना ये मास्क हटा दीजिए, ये कोरोना से काफ़ी घबराए हुए हैं। So this is my first time and I'm really scared. हम बहुत ही डरे और सहमे हुए हैं। मैं बता नहीं सकती आपको कि हम दोनों कितने डेज सहमे हुए हैं। कितने? मतलब बहुत ही, मतलब 10 किलो के हिसाब से लगा लो। कैसा लग रहा है आपको? मैं सुपर एक्साइटेड तो बिल्कुल भी नहीं हूँ, फुल ऑन डरी हुई हूँ। ये ऑनेस्ट रिव्यू है मेरा। नहीं हो पाए कितने भी मैं
बहुत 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 एक्साइटिंग था और सबको ट्राई करना चाहिए। आई रिकमेंड इट 100%। ट्राई करना चाहिए। बहुत ठंडा पानी था, बहुत ज़्यादा ठंडा, बहुत मज़ा आया। हम जिंदा वापस आ गए। We are champs, you know. राफ्टिंग करना हमारे बाएं हाथ का खेल था, पर हमने दोनों हाथों का यूज करके चप्पू चलाया। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब एंड स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट वीडियो।